स्नीजिंग वीडियो है ये, इसमें छींकें आती हैं। स्नीजिंग वीडियो। तो फिर से छींक के बताओ। आजा छींक, आजा छींक, आजा छींक। अभी नहीं आ रही है, ये ऐसी है। अभी मुझे कोल्ड है ना, इसलिए छींक फटाफट फटाफट आए पड़ी है। और मैं सच में छींक छींक कर परेशान हो जाती हूँ और छींक आती रहती है। तो अभी एक वीडियो को मैं ख़त्म करके आई हूँ।